जुहार आपण मैंने देखुन आकाश मीडिया गला काल बरगढ़ 2350 टा कप सिरप जबत होइछे। तार संगे विभिन्न प्रकार निशा टैबलेट 5 लिटर अपमिश्रित कप सिरप जबत होइछे और गोटे मोबाइल फोन भी जबत कराई। बरगढ़ वार्ड नंबर 11 शक्तिनगर गोटे भड़ा घरे ये बेपारटा चलूला जेन कि गोटे परिवार पूरापूरी इनवल्व थिले। श्याम मेहर पत्नी जमुना मेहर और ताकर झी पिंकी मेहर ये बेपार तीन सामिल थिले। श्याम मेहर और जमुना मेहर के पुलिस गिरफ्त करवार के समर्थ है और पिंकी मेहर जहाँकर बयस 28 वर्ष से फेरार थिबार जना पड़ी। आसन ए बाबत के एसडीपीओ काण कहउछन सुनमा। गतकाली हमको विशेष सूत्र खबर मिलता है शक्तिनगर अडल्ट्रेट कफ सिरप बिक्री होली। तो आम खबर पाई आम पुलिस टीम से पहुँचते आम देखिलु से कस्टमर मान अडल्ट्रेट कफ सिरप बिक्री करने जन स्त्री लोक पुरुष लोक ढड़ा आम पाखे पूर्व इनफर्मेशन थिला से होर्डिंग करके रखुच्च कफ सिरप और यहाँ से बिक्री कर तो एसपी डायरेक्शन मोर सुपरविजन मानस नेतृत्व में आम पुलिस टीम जाए पहुँचला एवं से जो आक्यूज श्याम मेहर रेंटेड हाउस आम एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट प्रेजेंस सर्च कलु। आम सर्च कर आमको 15 पेटी पाखापाखि 2325 नंबर पीस स्टॉक कफ सिरप मिला और 25टा ब्रोकन सील जोटा कि बिक्री होगापी आडल्ट्रेट होता 25टा ब्रोकन सील कफ सिरप मिला आमको नाइट्रोजापमिन टैबलेट्स मिला। रेड कलापर यही सब जिन को सीज कलु एवं यही कनेक्शन रे आम टाउन पीएस केस नंबर 391 डेटेड 9/7/2022 अंडर सेक्शन 274 to 75 IPC डब्ल्यू सेक्शन 2 ऑफ ओडिशा अमेंडमेंट एक्ट 3 of 99 सेक्शन 13 ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट एवं 21B of NDPS एक्ट रे केस रजिस्ट्रेशन कलु। बर्तमान आम इन्वेस्टिगेशन प्रक्रिया चालू अच्छी आम से आंटीसीडेंट भेरीफाई करुचु से पूर्व कफ सिरप बेपार सहित संपुक्त थे कौन कौन क्यों थाना कौन कौन रही केस से भेरीफाई कर।